तो इसीलिए लोग जोर जोर से खराटे लेते हैं। तो देखो नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हमारे नाक या मुंह से होते हुए गले तक जाती है और विंड पाइप से होते हुए हमारे फेफड़ों तक जाती है। दरअसल होता यह है कि जब हम जगे होते हैं तो हमारे शरीर के सारे मसल्स अच्छे से काम कर रहे होते हैं, सारे मसल्स एक्टिव होते हैं। पर जब हम सोते हैं तब हमारे मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं, मतलब गले के भी मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। इसकी वजह से जहाँ से हवा जाती है वो जगह थोड़ी सी सिकुड़ जाती है। अब होता यह है कि जो हवा अंदर जाएगी वो जगह कम होने की वजह से यहाँ प्रेशर बनने लगती है और प्रेशर बनने की वजह से ये रिलैक्स मसल्स वाइब्रेट करने लगती है।